वालेकुम। आज हम हाजिर हुए एक नई वीडियो के साथ। ये गाड़ी है वोल्क्सवैगन टॉरेज 2008 मॉडल। इसकी कंप्लेन है जी, लॉक करते हैं सारे दरवाजे लॉक हो जाते हैं, लेकिन इसका एक साइड का दरवाज़ा लॉक नहीं होता। जैसे कि आप देख सकते हैं सारे दरवाजे इसके लॉक हैं, ये लॉक नहीं है। ये हम लॉक कर भी रहे हैं फिर भी कुछ असर नहीं। ये लॉक है, अनलॉक होने पे खुल रहा है, ठीक। लेकिन ये लॉक करने पे ना लॉक हो रहा है ना कुछ असर है, फ्री है। तो चले चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। इसकी पोस्टर वगैरह खोल के मैंने चेक कर ली हुई है। मोटर में इसमें कुछ मसला नहीं है। इसके ऊपर देखेंगे आप, एक रबड़ रहता है ये इस तरह का। इसको ओपन करेंगे, लॉक बना हुआ है इसके ऊपर। इसके पीछे ये प्लास्टिक का लॉक है। अक्सर ये सर्विस ना होने की वजह से इस तरह अटक जाता है। हम इसको क्या करेंगे, अगर आपके पास WD-40 या W40 यूज़ करें, बेस्ट ऑप्शन ये यूज़ करूँगा। ये देखें, WD-40 यूज़ करने के बाद आपके पास अगर स्क्रू ड्राइवर है, उसके साथ ज़रा इसको अच्छे से मूव कर लें, ऊपर नीचे। ये देखें, ऐसे ऐसे, एक साइड, ताकि पूरी तरह से लुब्रिकेट हो जाए। अगर कोई डस्ट वगैरह कुछ है भी तो वो निकल जाए। नहीं गाइस, अभी हम इसको चेक करेंगे। माशाल्लाह, ये देखें, ये हमारा लॉक बिल्कुल वर्केबल हो गया। छोटा सा बस आपने देखना है। अभी ये लॉक है, ये अनलॉक, बेहतरीन। छोटा से बस सर्विस है। ले जी सर, ये हमारा दरवाज़ा हो गया फिक्स। लॉक अनलॉक, ये लॉक और ये अनलॉक। माशाल्लाह जी, बेहतरीन। छोटी सी सर्विस के ज़रिए आप अपना दरवाज़ा बिल्कुल कर सकते हैं क्लियर। अगर आपके पास लुब्रिकेशन के लिए WD-40 नहीं है, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। वो आप पे डिपेंड करता है जो चीज़ आपके पास अवेलेबल है। ये छोटा सा होल है, ये देख सकते हैं। लॉक अनलॉक करने पे इधर ही आपने ऑयल वगैरह डालना है, बस। लीजिए जी, आज की वीडियो इधर तक की थी। इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगली वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच। वोल्क्सवैगन टॉरेज 2008।